हेलो दोस्तों, सर्दी का मौसम है और इस मौसम में सर्दी जुकाम होना बहुत ही नॉर्मल है। इससे बचने के लिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए जिंजर कैंडी। बहुत ही आसान है इसे बनाना और ये रेसिपी गुड़ से बनती है। बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे एक फ्राई पैन लिया है और तो इसमें हमने लिया है 1.5 कप गुड़ और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसे मेल्ट कर लेना है। तो ये 1.5 कप गुड़ हो गया है। थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको मेल्ट कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे मेल्ट कर लेना है। तो धीरे धीरे इसको चलाते हुए हमें इसे मेल्ट कर लेना है। जिंजर कैंडी उन लोगों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगी जिनको जुकाम है या खांसी है, वो भी इसे ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए गुड़ अच्छे तरीके से मेल्ट हो गया है। आप चाहे तो इसे एक बार छान सकते हैं छलनी में, मैंने इसको छान लिया है। और अब हम डालेंगे इसमें आधा कप के करीब सौंठ का पाउडर। अब हम डालेंगे इसमें हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे नमक। इन चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है जिससे इसमें लम्स नहीं पड़ेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें काली मिर्ची। तो मैंने इसको दरदरा कूट के डाला है और इसे भी हमें मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए इसमें थोड़े थोड़े से बबल्स आ रहे हैं। अब हमें इसको थोड़ा सा पानी में डाल के चेक कर लेना है। और यहाँ पे देखिए इसकी देखो ये हाथों से चिपक नहीं रहा है, इसका मतलब कि ये पक चुका है। थोड़ी देर और इसको आग पे रखेंगे और गैस के फ्लेम को हमें बंद कर देना है। तो सबसे लास्ट में हमें डालना है इसमें 1 चम्मच घी। और जब ये ठंडा हो जाए तो इसे हमें इस तरीके से जो आइस ट्रे होती है उसमें डाल देना है। 1 चम्मच की हेल्प से हम इसे इसमें डाल देंगे। अब हमने इसको ठंडा कर लिया है। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं थोड़ी देर के लिए और ये बहुत ही आसानी से इसमें से निकल आएगी क्योंकि हमने इसमें घी मिलाया है। यहाँ पे देखिए ये जो जिंजर कैंडी या जिंजर टॉफ़ी बनके तैयार हो गई हैं। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर कर दें।